मिस्टर किशोर, आपका कॉल आ रहा है प्लीज आप कॉल उठा लीजिए मिस्टर किशोर, वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर किशोर, किन्हीं को आपसे बहुत ही जरूरी बात करना है। प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर किशोर प्लीज पिक अप द कॉल। किशोर जी कहाँ पे हैं आप? आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर किशोर जल्द से जल्द कॉल उठाइए, वरना कॉल कट जाएगा।